फैक्ट अबाउट एनिमल्स। नंबर 1, बिल्लियां अपनी आंखें बंद करके भी देख सकती हैं, क्योंकि उनकी आंखों में एक विशेष परत होती है जिसे टेपेटम ल्यूसिडम कहते हैं। नंबर 2, कुत्तों की सुनने की क्षमता इंसानों से 4 गुना अधिक होती है और वे 40,000 हर्ट्ज तक की आवाज सुन सकते हैं। नंबर 3, हाथी की याददाश्त बहुत तेज होती है और वह अपने परिवार और समूह के सदस्यों को वर्षों तक याद रखता है। नंबर 4, मछली की याददाश्त केवल 3 सेकंड तक होती है, लेकिन कुछ प्रजातियों में यह समय 5 मिनट तक भी हो सकता है। फैक्ट्स अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूले।